आज बहुत सुबह सुबह पापा ने मुझे नींद से उठा दिया था क्योंकि मुझे धान भागने जाना है, वरना मुझे नींद से उठते उठते रात के 12 बज जाता है। क्या बोला तूने? धान भागना कंप्लीट होने के बाद पता चला कि भाई मेरा सुपर बाइक का हवा ही निकल गया, लॉल। फिर भाई सुपर बाइक का शोरूम में आके पूरा सुपर बाइक को ठीक करा लिया। फिर मैं मार्ट पे आया था खेत में काम करने के लिए, लेकिन भाई इतना गर्मी पड़ा है मुझे तो पसीना पूंछते पूंछते काम करने का मूड ही चला गया। फिर शिजुका एंड चुटकी को पानी पिलाने के लिए एकदम स्विमिंग पूल पे उतर दिया था भाई। घर आके मुझे पता चला कि भाई हमारा घर का खाने लायक पानी भी खत्म हो गया है भाई, लॉल। फिर मैं आ गया हमारे इंग्लिशों की जमाने की ट्यूबवेल में पानी लेने के लिए। फिर शाम होते ही मूड ठीक करने के लिए अकेला ही घूमने निकल पड़ा।